निषेध क्या लाया टिफिन में? वही है, रोटी सब्जी। मेरा भी वही घर का खाना है रेगुलर यार। ए शाम, तू क्या लाया टिफिन में? देखता हूँ। मिसल पाव, साला ये लोग सब खा जाएंगे। अच्छी क्या लाया बोलना यार, इधर भूख लग रहा है मुंह में। मम्मी ने मिसल पाव दिया है। मिसल पाव? मिसल पाव अपन शेयर करेंगे यार टिफिन। तू हमारा खाना, हम तेरा खाएंगे। इतना नमक कौन डालता है यार? क्या दिया मम्मी ने? हेलो मम्मी, ये मिसल पाव में इतना नमक कौन डालता है यार? मैं कैसे करूंगा अभी लंच? बच्ची खाओगे क्या? तू खा ले, हम लोग खा लेंगे रोटी सब्जी। हाँ। बच्ची लो, लास्ट का सिर्फ 2 बाइट बचा है, एक बार टेस्ट तो करो यार। ये तो टेस्टी है, नमक भी बराबर है। हाय जवाना, माँ का मिसल मारू इधर।